और ये अपने ये निकाली इस पे, इसको अपनों ने सप्लाई दे दी है ना, मेन सप्लाई दे दी इस पे और इस पे, ठीक है। सप्लाई देने के बाद इसको अपन क्या करेंगे कि इस मेन बोर्ड कार्ड को इस पे लगा देखो, इस पे लगाओगे ना तो आप देखना एक छोटा सा बल्ब जलेगा। बल्ब से आपको ये पता चल जाएगा कि यार सप्लाई इसके अंदर एंट्री हुई है। एक छोटी सी लाइट जलेगी, कुछ खट चल के बंद हो जाएगी, देखोगे ढंग से तो दिखेगी और चूक जाओगे तो नहीं दिखेगी। तो बल्ब ही नहीं दिख रहा, बल्ब का दिखेगा ये आप लोग करें खटका चालू चालू है, ये यहाँ पे वहाँ पे है ना, ये यहाँ पे थी ये तार के नीचे। अच्छा अब ये देखो, अब इसमें क्या करते हैं टेक्नीशियन लोग कि अपना रिले तो खट चालू करो, खट कम चालू हो गई। इसमें ऐसा नहीं होता है, इसमें टाइम लगता है। इसमें कोई चीज़ 8 मिनट का टाइम लेती है, कोई 10 का लेती है, कोई 12 का ले, अपन 15 मिनट मान के चलो। अपन कस्टमर यहाँ बैठ जाओ 15 मिनट तक, अभी टाइमिंग देखते हैं घड़ी पे, ये लगभग 8 मिनट में चालू होगी। 11:43 10:43 होगा। तो अपनों ने क्या करा, अब ये क्या करेगा, ये बहुत स्मार्ट पीसीबी है। ये क्या करेगी कि बल्ब को सप्लाई देगी कुछ सेकंड के लिए, चालू होगा बल्ब और बंद हो जाएगा। चालू मतलब एक बार चालू होगा या तो एक साथ चालू हो जाएगा, खट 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 चालू होगा और बंद हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि ये क्या करेगी, ऐसा नहीं कि इसको कंटिन्यू चालू रखेगी, केवल थोड़ी देर सप्लाई देगी और बंद कर देगी। तो इसका मतलब ये है कि अपनी पीसीबी सही है, ठीक है। अच्छा आप बोलोगे यार सर ये हमेशा के लिए सप्लाई क्यों नहीं दे रही है, तो ये क्या करते हैं कि स्मार्ट पीसीबी, इसके ऊपर प्रोग्रामिंग हुई है। ये क्या करते हैं कि कंप्रेशर के लिए बनी है, ये पीसीबी काय के लिए बनी है, कंप्रेशर के लिए बनी है। तो ये आगे सप्लाई भेजती है थोड़ी देर और ये सेंस करती है कि भैया आगे कंप्रेशर है कि नहीं है। जब इसको पता चलता है कंप्रेशर नहीं है तो ये सप्लाई कट कर देती है। तो अपने को सबसे अच्छी बात ये है कि अपने को ये पता चल जाता है कि ये पीसीबी अपनी सही है ना। ये अपने को पता चल गया श्योर। अब अगर ये बल्ब जल गए तो अपन इन्वर्टर पीसीबी में अपन ये श्योर होगा कि अपना क्या चीज़ सही है, पीसीबी सही है। अब खराब क्या है तो अपन कस्टमर को बोल सकते हैं कि भैया आपका कंप्रेसर खराब है। और मान लो कि ये जला ही नहीं तो अपन क्या बोल सकते हैं कस्टमर को कि भैया पीसीबी खराब है। अच्छा ऐसे तो आपको एक नई पीसीबी लाना पड़ सकती है, लेकिन ये जो डिवाइस है वो सस्ते डिवाइस है, ये तैयार करो काम चालू करो चेक हो जाएगा। या फिर एक यूनिवर्सल पीसीबी लाओ आप इसके लिए खरीद के 1000-1200 की, और एक पीसीबी रखो और जब भी इन्वर्टर कंप्रेसर मिले आप इन्वर्टर कंप्रेसर को डायरेक्ट चेक कर लो। बाकी वो अभी आप नहीं कर सकते हो तो ये 3 बल्ब तो ले ही सकते हो, सस्ते आते हैं, और तीनों बल्ब लेके आप इसको ये करा और चालू करा। अभी जैसे टाइम होगा इसका 8 मिनट के लगभग ये चालू हो जाएगा। डीसी कंप्रेसर का एम्पीयर चेक कर सकते हैं? हाँ क्यों नहीं कर सकते, अभी बताया ना मैंने, अभी अपन इसको चालू करेंगे। और सर कंप्रेसर को ये डायरेक्ट सप्लाई देते रहेगी, ये बल्ब के अंदर नहीं देगी, यानी बल्ब के अंदर सप्लाई देके रोकेगी, सप्लाई देके रोकेगी। सप्लाई एक बार चालू होंगे और बंद हो जाएंगे। हाँ अभी देखना तो, और वही अगर कंप्रेसर में लगा रहेगा तो एक जैसी सप्लाई देगी। हाँ तो कंप्रेसर चालू हो जाएगा। अभी ये कंप्रेसर भी सही है, ये पीसीबी सही है, ये मैं खरीद के नहीं लाया। ये क्या हुआ, ये किसी का जो टेक्नीशियन गए होंगे जिनको इन्वर्टर का काम नहीं आता होगा, वो गए उन्होंने चालू करा, 1 मिनट 2 मिनट 3 मिनट 4 मिनट चेक कर लिया। अब चलो वो तो 8 मिनट बाद चालू होने वाला था, तो उन्होंने बोला कंप्रेसर खराब है बाबूजी आपका। उसने बोला कि ठीक है बाद में करवाएंगे। तो बाद में उसने मेरे को बुला लिया कि भैया कंप्रेसर लेके आ जाओ। मैं भी कंप्रेसर लेके मैं गया, कंप्रेसर लेके पहुंच गया शहर में। तो फिर मैंने देखा, तो फिर मैंने देखा चालू, तो मैं निकाल के ले आया दोनों को। ये सिंगल डोर का फ्रिज था तो मैंने उसका क्या करा, उसका अच्छा बदलना भी इजी है। आपको इन्वर्टर फ्रिज को नॉन इन्वर्टर बनाना सरल है। सिंगल डोर में कुछ ही रहता है, सारी चीज़ें तो वही आती है। अंदर थर्मोस्टेट रहता है, डोर स्विच रहता है, बल्ब रहता है, ठीक है। केवल कंप्रेसर अलग रहता है और कंप्रेसर को चलाने के लिए पीसीबी अलग रहती है बस। तो आपने पीसीबी को हटाया और रिले वोल्ट पे लगा, अपना कंप्रेसर लिया और रिले वोल्ट पे लगा दिया, लग जाएगा ना। पर डीसी में लगेगा, एसी कंप्रेसर ऐसे लगेगा। जो ये पीसीबी देती है, हाँ। ये कंप्रेसर को सप्लाई कितनी देती है, मतलब चालू? ये वेरिएशन में देती है, ऐसा लगातार। अगर ऐसा हो कि ये मान लो कि
50 वोल्ट दे रही है, हाँ। तो 50 वोल्ट का आदमी क्या बना लेगा, एडाप्टर बना लेगा, हाँ। और एडाप्टर से चालू कर देगा। हाँ। लेकिन वोल्ट एक जैसे देती नहीं है देती नहीं है। ये, कम ज़्यादा, इसीलिए तो इसका एडाप्टर नहीं बना है। नहीं तो क्या करता है, मान लो कि मोबाइल 5 एम्पेयर पे चालू होता है, तो 5 एम्पेयर का एसएमपीएस लिया है। SMPS। तो अगर ये कंप्रेशन मान लो कि 50, 60, 70 इस पर भी चलता है, हाँ। तो उस चीज़ का एक एडाप्टर बनाना पड़ता है, एक ट्रांसफर बनता तो चालू हो जाता है। हाँ। बाकी ये एक जैसे वैल्यू नहीं देता है, एक जैसे सप्लाई नहीं देता है, एक जैसा करंट नहीं देता है, इसी वजह से इसका कोई वो बना नहीं है ना। तो इसलिए आप तो सर मेन करंट और हाई करंट क्या होगा इसका? मतलब लो से हाई मतलब कितना लो? जब देखो लो और हाई का एक अंदाज मार बोल रहा हूँ मैं हाँ। कि इसमें क्या लिखा हुआ, हाई तो 320, 330 जाता है इसमें। हाई 320। हाई क्योंकि ये जो है ना, तो जब ये 3 फेज में कन्वर्ट करता है। फ्री। ये जो है ना, हाँ। ये जो पीसीबी है, हाँ। ये जो 3 फेज सप्लाई पे काम करता है। 3 फेज सप्लाई। काय पे काम करता है? 3 फेज। 3 फेज सप्लाई। 3 फेज डीसी रहता है सर? हाँ, डीसी। तो ये 3 फेज सप्लाई पे आप अपन बोलेंगे अपन दे तो सिंगल फेज पर, ये कन्वर्ट करने के लिए पीसीबी बनी हुई है। तो मैक्सिमम तो ये 300 से ऊपर 320 पे चला जाता है। 320 में। हाँ। तो सर एक तरीके से जैसे अगर फ्रिज में कूलिंग की जरूरत कम है तो पीसीबी इसको कम करंट देगी। हाँ, तो ये तो क्या- वेरिएशन के हिसाब से कम ये ज़्यादा होगा, है कम ना? ज़्यादा। और अगर फ्रिज में कूलिंग की ज़्यादा जरूरत है, अपन ने एकदम हाई कर दिया तो ये ऐसा, ये क्या है कि ये देखो आप इसको भी देखोगे, हाँ। या एसी को भी आपने काम किया, एसी में भी देखोगे, हाँ। तो क्या होता है कि उसमें जब एसी चलता है, हाँ। इन्वर्टर एसी जो चलता है, तो एकदम इंस्टेंट कूलिंग नहीं देता आपको, नीचे नहीं देता। क्योंकि वो धीरे धीरे बढ़ता है। हाँ। और जो अपना ये वाले एसी है, खट से चालू किया और एक जैसा चलता है, मतलब स्टार्टिंग से एक जैसा चलता है। और इसमें क्या होता है, धीरे चलता है, फिर बढ़ता है, फिर कूलिंग हो, फिर धीरे धीरे हो गया। तो इसमें ऐसा रहता है, ठीक है। कहना ये चाहता हूँ कि जितना कम करंट देंगे उतनी कम पंपिंग ये देगा आप लोगों को। हाँ। जितना हाई करंट देंगे उतनी पंपिंग उतनी पंपिंग हाई देगा। हाँ। तो जैसे प्लस यूवीडब्ल्यू हो गया तो माइनस यूवीडब्ल्यू में फर्क पड़ता है सर कुछ? नहीं, कौन सा क्वेश्चन है, एक बार और पूछ। जैसे कि यूवीडब्ल्यू टेस्टर हो गया आपने एग्जाम्पल लिए, हाँ। तो प्लस का यूवीडब्ल्यू आता है, माइनस में भी आता है सर इसके अंदर कभी कभी? नहीं, ये समझे नहीं, क्या माइनस का भी आता है? जी सर। मैंने सुना भी नहीं, मैंने तो तेरे से सुना। तो जैसे चेक करते हैं ना कोई, जैसे फ्रिज वाले जो चेक करते हैं, देख, फ्रिज उनको पता है कि वो सिस्टम बना रहता है, यूवीडब्ल्यू प्लस का सिंबल रहता है सर, और यूवीडब्ल्यू माइनस। नहीं, वो काय के लिए करते हैं, जैसे ये है, जैसे ये चालू हुआ और बंद हो जाएगा, अरे मेरी रीडिंग ये बंद हो। हाँ अरे यार हाँ, अब तो मेरे को समझा भैया। सर जैसे कि अपना ये यूवीडब्ल्यू हो गया, हाँ ये तीनों यूवीडब्ल्यू हो गए, तो उनके इसमें सर सिंबल रहता है कि यूवीडब्ल्यू लिखा रहता है, हाँ। जैसे पीसी सप्लाई व्यक्ति तो वो चालू होते हैं, और इधर माइनस में भी यूवीडब्ल्यू लिखा रहता है सर। नहीं, देखो सिंपल वे में समझो आप, कठिन वे में मत समझो, ये मेरे को नहीं पता है। मैंने आपको अभी तक जो समझा वो सिंपल वे में समझा है कि आप किसी कस्टमर के यहाँ गए, आपने उसकी इन्वर्टर फ्रिज है रखा हुआ, आप बंद